किया जाए तो नीतीश कुमार जी पुलिस बल का प्रयोग करके महिलाओं को पिटवाए हैं और एक एक करके बाहर लाए। कई विधायक देखिए मेरे हाथ में भी खून लगा, मुझे भी चोटें आई हैं। ये बहुत ही गंदा स्थिति है, महिला विरोधी है नीतीश कुमार जी। आप लोग को खींच के बाहर निकाला गया। खींच के बाहर निकाला गया, हमारी बात नहीं सुनी गई, एक अपराधी की तरह व्यवहार किया गया। तो आप माननीय हैं? बिल्कुल मैं विधायक हूँ, अब इसी से समझ नहीं कि कानून पास नहीं, पुलिस बिल पास नहीं हुआ, तो ये रवैया है कि पास हो जाएगा तो आप क्या हुआ? क्या हुआ विधायक जी? बहुत